जै शीराम जै हनुमान आज की अधाकान कथा कुछ इस प्रकार है चाक चाक जिम पुर्णर नारी चाहत प्रात उरे आरत भारी जागत सब निसे भायाउं बिहाना भरत बोलाए सचिव सुजाना नगर के नरनारी चकवे चकवी की भाती रदे में अत्यनत ही आर्द होकर प्राता कालका होना चाहते हैं सारी राज जाकते जाकते सभीरा हो गया तब भरत जीने चतुर मंत्रियों को बुलवाया कह हुलेह सबू तिलक समाजू बनही देबे मुनिराम ही राजू बेगी चला हूँ सुनी सचिव जुहारे तुरत तुरग रते नाग सावारे और कहा तिलक का सब सामान ले चलो वन में ही मुनि वसिष्ट जी श्री रामचंद जी को राज देंगे जल्दी चलो यह सुनकर मंत्रियों ने वन्दना की और तुरंत घोड़े रत और हाती सजबा दिये अरुन्धती अरू अगिनी समाजू रथ चड़ी चले प्रथमे मुनि रावू बीप्रब्रण्ध चड़ी बाहन नाना चले सकले तप तेजे निधाना सबसे पहले मुनि राज वसिष्ट जी अरुन्धती और अगनी होत्र की सब सामगरी सहित रथ पर सवार हो कर चले फिब्रामडों के समू जो सब के सब तपस्या और तेज की भंडार थे अने को सवारियों पर चड़ कर चले नगरी लोग सब सज सज जाना चेत्र कूट कह कीन पयाना सिबी का हसु भग नजाही बखानी चड़ी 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 चलत भई सब रानी नगर के सब लोग रथों को सजा सजा कर चित्र कूट को चल पढ़े जिनका वणन नहीं हो सकता ऐसी सुन्दर पालकियों पर चड़ चड़ कर सब रानिया चली सौपी नगर सुच सेव कनी सादर सकल चलाई सुमरे राम से चरन तब भले चले भरत दव भाई विश्वास पात्र सेव को को नगर सौप कर और सब को आदर पुलवग रवाना करके तब श्री राम चंद जी के चरनों को इसमरन करके भरस सत्रुगन दूनों भाई चले राम दरस बस सब नर नारी जनु करी करनी चले तकी बारी बन सी ए राम समुझे मन माही सानु जे भरत पया दे ही जाही श्री राम चंद जी के दरसन की वस में हुए सब नर नारी ऐसे चले मानो प्यास से हाती हतनी जल को तक कर जा रहे हो श्रीता राम जी वन में है मन में ऐसा विचार करके छोटे भाई सत्रुगन जी सहित भरत जी पैदल ही चले जा रहे हैं देखी सने हूं लोग अनुरागे उतर चले है गए रत त्यागे है जाई समीप राखी निज डोली राम मा तुम दुबानी बोली भरत जी राम सिया राम जय जय राम राम सिया राम सिया राम जय जय राम उनका इसने देकर लोग प्रेम में मंग्न हो गए और सब घोड़े हाथी रतों को छोड़कर उन से उतर कर पैदल ही चलने लगे तब श्री राम चंद जी की माता कौसल्य जी भरत जी के पास जाकर और अपनी पालकी उनके समेप खड़ी करके कोमलवानी से ये बोली जै श्रीया राम जै हनुमान आज की अयोदा कान कता मैं बस इतना ही हर हर महादेव